अभी स्टूडेंट वीज़े पे है ना, कहता 3 मंथ बाद ना ये रिस्ट्रिक्शन ख़त्म हो जानी, ये कंप्लीट हो जाना मेरा, फिर जैसे मर्ज़ी हम काम कर सकते हैं। कहता मुझे लिंक सेंड करो, क्या है तो कहता 3 मंथ बाद, अब इंशाल्लाह 3 मंथ की प्लानिंग करनी है, मैंने रिसर्च करनी है उसको। मैंने एक दफ़ा और टारगेट बताना है, मैं रिसर्च कर रहा हूँ। तो 3 मंथ काट दो मुझे, काट दो। तो भी यार दिहाड़ी बन जाएगी, मैं जाने लगूँ आज। मैं बिजी हूँ मैं यार, बस पे जाऊँ। फिर हम वीडियो भी वहाँ से शोरूम की बनाएंगे, चले हम तीनों। यार आज मैंने कहा ना, आज तो मैं वैसे बिजी हूँ यार, मसला ये है। मछली वाला क्लिप लगा देना, लगा दिया। मैंने मंगवाया था उससे महंगा भेजूँगा, और मंगवाऊँगा उससे पहले। की बना दी मैं मंगवा लूँ, वो बना यार। लैपटॉप लेना है यार, 40 की रेंज में, पता करना है मैंने, वाले से पता करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। प्रिंटर को भी चेक करवाने जाना है, नहीं टाइम, सेकंड टाइम कर लो, कितने बजे? ये सारा दिखाना तुसी चैनल पे लगा रहा है, भेज दे 10 कुर्सी बैठ कराई है। अच्छा साबुन बता रहा हूँ। हाँ फिर जैसे मैडम बैठी है, स्पोर्ट है लाई जा रही है उसको है। ये सामान तो मैंने कहना है, मैंने जिक्र करूँगा थोड़े दिनों तक ना उसको। मेरे पास ना 2-3 मंथ बाद अकाउंट आ रहा है रिसर्च का है। मैं कहता हूँ यार लोगों से वेट करना कि ये डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं।